हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। फूड रेसिपी विद जीना फातिमा। आज मैं आपको एक मसाले के बारे में बताऊंगी जिसका नाम है पिपली और इंग्लिश में इसे कहते हैं लॉन्ग पेपर। बेसिकली इसका निहारी में यूज़ होता है और इसके अलावा इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये मोटापे को कम करता है, जोड़ों की तकलीफ़ को कम करता है, घुटने में दर्द हो, नज़ला, बुखार, गले में खांसी वगैरह हो तो इसको कहवे के तौर पे भी यूज़ किया जाता है। देखिए पिपली बहुत से लोगों को पता है, कुछ लोगों को नहीं पता, जिन्होंने कमेंट किया तो इसलिए मैं उनको ये बता रही हूँ कि पिपली बेसिकली देखें ऐसी नज़र आती है। बाज़ारों में बहुत कम लोगों को पता होता है तो बहुत कम लोग इसको लेते हैं। लंबी होती है, इस तरह की होती है। अच्छा, ये हरी भी होती है और काली भी होती है। हरी जो होती है वो ठंडी होती है, काली जो ड्राई होती है वो गर्म होती है। तो इसकी तासीर गर्म होती है। इसको घुटने की दर्द में, जोड़ों की तकलीफ़ के लिए, गला, नज़ला, खांसी वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है। स्पेशली ये ज़्यादातर जो है निहारी में यूज़ होती है। निहारी पिपली के बगैर इनकम्प्लीट है। तो ये देख लीजिए गाइस, मैं आपको बता रही हूँ निहारी में ये पिपली डलती है। अल्लाह हाफ़िज़।